ये आवाज आपकी जान ले सकती है। दरअसल रेगिस्तान में लंबे समय तक अकेले भटकने के बाद अगर ये आवाज आपको सुनाई दे तो ये सोच के उसके पास मत चले जाना कि कोई बच्चा झुनझुना बजा रहा होगा, वरना आपके जिंदगी के झुनझुने बच जाएंगे। क्योंकि ये आवाज रैटल स्नेक निकालते हैं जब उन्हें खतरा महसूस होता है। और ऐसे में बचने के लिए बिना हलचल के इस सांप को ढूंढे और धीरे धीरे अपने कदम पीछे हटा ले। लेकिन फिर भी अगर वो सांप काट ले तो दिमाग में उसकी तस्वीर खींच लेना, क्योंकि हर रैटल स्नेक की स्पीशीज के लिए अलग एंटीवेनम लगता है और गलत एंटीवेनम जान भी ले सकता है।